नाजरीन आज हमने पाकिस्तान के मरूफ इस्कॉलर डॉक्टर फजलान पर बात करनी है डॉक्टर फजलान उन्नीस सौ उन्नीस में पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूवा के इलाके हज़ारा में पैदा हुए आपके वालद मौलाना शहबुद्दीन साहब दारलूम दियोबंद के फारग तहसील और शेखुल हिंद मुफ्ती महमूद अलहसन के रफीक और कुलीग थे डॉक्टर फजल रहमान ने बयान किया है कि उनके वालद ग्रामी बचपन में ही इस बात का उन्हें एहसास दिलाया था कि जहाँ तक मैं देखता हूँ मदारस का निसाब और निज़ाम तालीम जदीद तकाजा और मकतज़ियात से हम आहंग नहीं है मुसलमानों को अगर इलमी जवाल से छुटकारा हासिल करना है तो जदीद इलमी रिवायात से रजू करना नागजीर है डॉक्टर रहमान ने अपने वालद की इस नसीहत को हज़र जहाँ बनाया वो इस्लाम के फ़हम के लिए न सिर्फ़ उर्दू फ़ारसी अरबी और इंग्लिश ज़बान का बहुत आला दर्क रखते थे बल्कि यूरोप के इल्मी सरमाए की जो तीन बड़ी ज़ुबानें हैं जर्मन फ्रेंच और लैटिन इन तीनों ज़ुबानों पे भी उन्होंने अबूर हासिल किया डॉक्टर फसल रमान कहते हैं कि इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है आलम इस्लाम की एक तो अहल मदारस है और दूसरी तरफ़ जदीद जामियात के परवरदा यानी सेकुलर ट्रेडिशंस के परवरदगान जदीद तालीम याफ्ता हैं वो कहते हैं ये दोनों जो है ये इस्लाम का जजवी फहम रखते हैं उस इस्लाम का फहम कुल्ली इनके बस की बात नहीं है मसलन वो ये कहते हैं कि जो जदीद तबका है उनके यहाँ जो मैं कमी महसूस करता हूँ कि वो तारीख़ का शूर तो रखते हैं लेकिन इस्लाम के असूलो मबादियात का दर्क नहीं रखते दूसरी जानब जो अहिल मदारस हैं वो इस्लाम के असूलो मबादियात का फहम तो रखते हैं लेकिन तारीख़ का जो शुरू है उससे महरूम है वो मिसालें देते हैं मसलन आज जो मगरबी जामियात या हमारी मकामी जामियात की जो तालीम याफ्ता जदीद इस्लामी दानिश है उनका वो अलमिया ये बयान करते हैं कि वो सिकुलर ट्रेडिशंस के अंदर इतने रचे बसे हैं कि वो मिसाँ के मदीना का जो डाक्यूमेंट है उसके मुताले का एनालाइज करके ये बताते हैं कि आप्म दरअसल इस माहे के ज़रिए देखें ये कंटेंटित करता है कि आप्म एक सिकुलर स्टेट की बुनियाद रख रहे हैं तो वो कहते हैं कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्ज़ाम है कि जब वो मिसा के मदीना पे दस्तखत कर रहे थे तो ही वाज एक्टिंग रिलीजियसली जो आपका बुनियादी मनसब और मिशन है उसको साइड पर रख कर आप ये महिदा कैसे कर सकते हैं वो कहते हैं कि ये जो जदीद दानिश है जदीद इस्लामी दानिश जो है ये उसके अंदर जो फ्लाह है वो इस वजह से है कि वो इस्लाम के असूलो मबादियात कालम नहीं रखते इसी तरह वो कहते हैं कि तारीख़ इस्लाम के अंदर मुख्तफ चैलेंजेस आए मसला ख़ारजियत का चैलेंज था मुतजिला का चैलेंज था एक्सट्रीम तस्व का चैलेंज था तो इन चैलेंज से उदा बरा होने के लिए उस वक्त मुख्तलिफ जो डॉक्ट्राइनस डिवेलप हुई जो उस ख़ास तारीखी चैलेंज का वो जवाब थी तो होना तो ये चाहिए था कि आज जब ना ख़ारजियत का चैलेंज है ना मुतजला का चैलेंज है और ना एक्सट्रीम तसव्वुफ का चैलेंज है तो वो हमारी इस्लामी रिवायात का वो एक कॉन्स्टेंट फ़र्नीचर और फीचर क्यों बन गई हैं उनको तो वो तो एक हिस्टोरिकल गार्बेज है दैट शुड बी असाइड उसको अलग कर देना चाहिए वो कहते हैं इसकी वजह ये है कि जो अहले मदारिस हैं वो तारीख़ का शऊर नहीं रखते उन्हें पता नहीं है कि इस्लाम के असूलो मबादी ने तारीख़ के गोश्त पोस्ट में किस तरह के चैलेंजेस से किस तरह रिस्पॉन्ड करवाया है यानी वो असूलो मबादी की जो वर्किंग है तारीख़ के अंदर उसका दर्क अहल मदारस नहीं रखते डॉक्टर फजल रमान की जो स्कॉलरशिप है उसका जो मेरा मुताल है मैं देखता हूँ कि उस स्कॉलरशिप के जो है तीन बुनियादी फीचर्स हैं ट्रेडिशन है रीज़न है और इंटन है ट्रेडिशन को वो अपनी रूट्स बनाते हैं रीज़न जो है यानी अक्ल दानश और फ़िक्र और जदीद इस्कॉलरशिप के जो मॉडर्न इंटेलेक्चुअल टूल्स एंड टेक्निक्स हैं उनको वो अपने विंग्स बनाते हैं और इन ट्यूशन जो है उसको वो इसके इलाही का सबब करार देते हैं वो कहते हैं इन ट्यूशन उनके नज़दीक वो जो तसवफ़ की रिवायत का जो नाम नेहाद इरफान है कि जी वो सूफ़ी को इल्हाम हो रहा है कि उसके ऊपर ये इल्म हासिल उस पर ये इरफान हुआ है वो उसको वो नहीं समझते उनके नज़दीक इंट्यूशन जो है वो बेसिकली नॉलेज नीडेड इन फेथ से इबारत है तो डॉक्टर फजल रहमान की स्कॉलरशिप का जो बुनियादी खासा है कि उस स्कॉलरशिप के अंदर रीज़न ट्रेडिशन और इंट्यूशन वो बड़ी हम नज़र आती हैं डॉक्टर फजल रहमान जो हैं उनके बारे में हमारा ये ख्याल जाता है कि वो चूँकि ज़्यादातर उनका टाइम वेस्ट में गुजरा है तो वो लाजमन सेकुलरिज्म को एंडोर्स करते होंगे वो कहते हैं कि सेकुलरिज्म तारीख़ इंसानी के सबसे बड़े बहरानों का सबब बना है वो कहते हैं कि सिकुलरज़म सिर्फ स्टेट और चर्च की हीदगी थी इसने नॉलेज की जो बाडी है उसको भी डिवाइड करके रख दिया आज जो फ्रेगमेंटड नॉलेज है ये तारीख़ इंसानी या इस मौजूदा आलमी आफाकी तहजीब मग़रब का सबसे बड़ा अलमिया है कि हम एक फ्रेगमेंटेड नॉलेज के इराद से गुज़र रहे हैं यूनिटी ऑफ नॉलेज जो है वो मिसिंग है इसलिए मेरा ख़्याल है कि डॉक्टर फजल रमान को अगर संजीदगी से समझा और पढ़ा जाए तो इस वक्त आलम इस्लाम के लिए वो एक बीकन लाइट की हैसियत रखते हैं थैंक यू